जी सरदार। कितने आदमी थे? सरदार 2 आदमी। 2 आदमी? सिर्फ 2 आदमी? तुम सब इतने और वो 2, फिर भी खाली हाथ चले आए। गांव वाले क्या समझेंगे कि सरदार नामर्द है? सरदार मुजरा देखने चला गया, तुम लोग उसको नामर्द समझ लिए। अरे ओ कालिया। हाँ सरदार। कितना इनाम रखा हमारे सर पे? 720 रुपए। 720 रुपए? हमको सरकार भी समझती इतना खतरनाक आदमी है, और उसके बावजूद तुम लोग खाली हाथ चले आए। तुम लोग की मौत तय है। कितनी गोली है इसमें? 6 गोली। 6 गोली है इसमें। बहुत नाइंसाफी। मरने वाले 3 हैं और गोली 6 है। बहुत नाइंसाफी है, बहुत नाइंसाफी। अब 3 गोली है इस बंदूक में। 3 जिंदगी और 3 मौत। अब यह बंदूक फैसला करेगी कौन जिंदा रहेगा और कौन मरेगा। बच गया साला। ये भी बच गया साला। चमत्कार हो गया। तेरा क्या होगा रे कालिया? सरदार मैं तो आपका रसगुल्ला खाया हूँ। रसगुल्ला खाया है? अब ले तू सीढ़ा पी ले। ये भी बच गया। ये भी बच गया। आओ बीरू आओ, तुम्हारी तलाश थी इतनों दिनों से। गांव के सारे रसगुल्ले और जलेबी तुम लोग गटक जा रहे हो। कहाँ खाने दिया भी जावा हमें रसगुल्ला? मैं तो रसगुल्ला खाने के उसका भी तलाश बहुत दिनों से है। आज तुम्हारा हिसाब करेंगे और कल विजय का हिसाब करेंगे। अरे हम क्या बताएं सरदार, ना रसगुल्ला खाने दिया ना जलेबी खाने दिया, दोनों हाथों से छीन लिया। उसका भी हिसाब किया जाएगा। पाई पाई का हिसाब किया जाएगा। आज तुम्हारा बदला लिया जाएगा और उसके बाद विजय का बदला लिया जाएगा। ठीक है सरदार। अरे ओ सांबा, जी सरदार। लगा इस कुत्ते पे निशाना। अरे ये कौन छमिया है? बहुत याराना लगता है रे। रामगढ़ वाले कौन सा चक्की का आटा खिलाते हैं इसको? बहुत ही सुंदर कली है एकदम। अरे सरदार बहुत कटीली नचनिया है। इसको मैं एक जगह बारात में देखा था। अच्छा, तो सरदार भी 2-4 ठुमके देखेगा। बसंती, इन कुत्तों के सामने मत नाचना। कुत्तों के सामने नहीं बसंती नाच सकती ना, हम तो सुअर हैं। नहीं, सुअरों के सामने भी नहीं नाचेगी बसंती। नाचेगी नहीं नाचेगी बसंती। भले हमारी जान बसंती नाचेगी। बसंती मत नाचना। बसंती नाचो, नहीं तो इस तुम्हारे आशिक को मार मार के ही जान निकालेंगे। अरे बसंती नाच, बहुत मारेगा। मारे मारे ना नाचा नाचा सरदार। भैया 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 सरदार सरदार। अरे ओ सांभा, अरे गाड़िया लाल कर देते सरदार है सरदार। अरे ओ सरदार सांभा, जी सरदार। हम इस लौंडिया के साथ रंगोलियां मनाने जा रहे हैं। नहीं, और अभी नहीं हो सकता। और इस कुत्ते को ले जाकर के मौत के घाट उतार दो। जी नहीं।